आर सोर्सेज ऑफ अनफ्रीडम सो दैट ह्यूमन फ्रीडम कैन बी एक्सपेंडेड एंड दैट इज द प्रोसेस ऑफ डेवलपमेंट. I've just mentioned Amar Sen so that whenever you write about HDI, if you mention in a couple of sentences about Amar Sen's views and how and what I was telling you that he wrote in 1979 or 80, whereas HDI was initiated in 1990. So the background work of HDI was actually the contribution by Amar Sen, which was very closely associated with Mehbul Haq also, that I gave some very interesting incident of the bondage of these two great people. Now coming to, this was all the background. Now coming to what is HDI that we are discussing in a simple sentence, the Human Development Index, or your human development is the process of enlarging people's choices. And when I discuss the people choices, I discuss the freedom conceived by Amar Sen and gave you some inputs behind that. And UNDP in its Human Development Report 1990, which focused on concept and measurement of human development, emphasized that the basic purpose of this index is to expand or enlarge the views of people, which was confined till date on only income dimension. Now, what are dimensions? Actually, this index comprises of three dimensions and four indicators. When we are discussing the meaning of development, then I use that one a particular term, composite index. And some of you had asked the question, and I answered you, what is composite index? The composite index means when an index is based on not only one particular area of indicators, but it comprises of different areas for it indicators. That is composite. If you remember, sammishrit ya sanslisht, arthat jab koi suchkang keval ek ayam par adharit na ho, balki kai ayamon ko apne aap mein shamil karta ho. Now, if you look at why it is composite? Because it comprises of three dimensions. One is life, one is education, one is income. They are three different dimensions. Naturally, it means it is an index is composite, because there are so many measurements which cover only one dimension, covering many indicators of the same dimension. But when you say composite index, it means it covers different dimensions of measurement also. Now, it comprises of three dimensions and four indicators. First, you look at these two columns, then we'll come to third column. The indicator of life is life expectancy at birth. This is one dimension, life, and which is indicated by the life expectancy at birth. And life expectancy at birth is measured in years. The measurement of this indicator is in years. You can link all these three columns for a better understanding. Because when you say life, so life may have number of indicators, but HDI picks only one indicator for this dimension of life, that is life expectancy at birth. And that life expectancy is measured in the scale of years. Now, second dimension is education. Now, education in this index comprises of two different indicators. One is mean years of schooling, which is measured in years. And second is expected years of schooling, which is also measured in years.
दूसरा आयाम है आपका शिक्षा, जिसके दो संकेतक हैं। पहला है स्कूली शिक्षा के माध्य वर्ष, जिसको गणना की जाती है वर्षों में, और दूसरा है स्कूली शिक्षा के प्रत्याशित वर्ष, जिसको भी मापा जाता है वर्षों में। नाउ थर्ड डायमेंशन, विच इज टोटली डिफरेंट फ्रॉम फर्स्ट एंड सेकेंड डायमेंशन, इज दैट ऑफ इनकम। नाउ एज यू नो दैट इनकम कैन ऑल्सो बी मेजर्ड इन डिफरेंट स्केल थ्रू डिफरेंट इंडिकेटर्स, बट इन दिस इंडेक्स इनकम इज मेजर्ड बाय द इंडिकेटर ऑफ पर कैपिटा ग्रॉस नेशनल इनकम। दिस इज द इंडिकेटर, एंड पर कैपिटा जीएनआई इज मेजर्ड इन यूएस डॉलर एट परचेजिंग पावर पैरिटी कन्वर्जन सिस्टम। आई हैव नॉट एक्सप्लेन्ड यू द मीनिंग्स ऑफ दीज इंडिकेटर्स, दैट आई विल जस्ट गोइंग टू एक्सप्लेन यू, बट टेल मी इफ यू लुक एट दिस मोस्ट इंपॉर्टेंट स्ट्रक्चर ऑफ एच डी आई, हैव यू एनी क्वेश्चन टिल नाउ? एक्सपेक्ट द मीनिंग्स ऑफ इंडिकेटर्स, एक्सपेक्ट दैट पार्ट। सर टेल मी समथिंग अबाउट मेघनाथ देसाई सर। सर इन एनुअल यूनियन बुक सर देर इज नथिंग लाइक महबूबुल हक सर। इट वाज गिवन दैट एडीआई वाज इन्वेंटेड बाय मेघनाथ देसाई एंड अमर्त्य सेन। नो नो नो, नॉट एट ऑल, नहीं, महबूबुल हक के द्वारा एनसीईआरटी में दिया हुआ है 11th 12th के एमएल झिंगन में यही राइट किया गया है ज्योग्राफी के। मैंने इसीलिए बहुत सावधानी से आपको ह्यूमन डेवलपमेंट रिपोर्ट 1990 आपके सामने दिया है, और जिसका सेंट्रल फोकल थीम ही था, मैंने इस पर बहुत सारा फोकस किया था। देखिए फोकस क्या है, उसका थीम था कंसेप्ट एंड मेजरमेंट ऑफ ह्यूमन डेवलपमेंट, और ऊपर लिखा है एसडीआई वाज लॉन्च्ड इन 1990, और बाकी मैंने कई पॉइंट लिखे थे। और इसके पहले इसीलिए मैंने महबूबुल हक का यहाँ पे नाम लिखा था, और महबूबुल हक का नाम क्यों लिखा था, क्योंकि वो उस समय विलियम हेनरी ड्रेपर 86-93 उसी टाइम पीरियड की बात कर रहे हैं, जिनके साथ वो जुड़े हुए थे एज स्पेशल एडवाइजर। इसलिए मैं आपसे हमेशा कहना चाहूंगा कि गो फॉर ओरिजिनल सोर्सेस ऑफ इंफॉर्मेशन, नॉट अदर सोर्स ऑफ इंफॉर्मेशन। दिस इज वॉट आई एम प्रेजेंटिंग विद द ओरिजिनल सोर्सेज। अब बाकी किसने क्या लिखा है, आई डोंट वॉन्ट टू गो टू दैट इशू एट ऑल। नेट पे भी सर महबूबुल हक ही दिखा रहा है। आप नेट पर भी ज्यादा मत जाइए, जो हम लोग बात करें उस पर जाइए, ज्यादा अच्छा होगा। नेट पर तो बहुत चीजें पता नहीं क्या क्या दिखा देते हैं। आप यहां पर जाइए, मैंने इसीलिए आपको सामने सारे रिपोर्ट, उसकी थीम ओरिजिनल में बात कर रहा हूं, और मैंने उसी से पिक किए सेंटेंसेस आपके लिए। एनीवे, नाउ कमिंग टू दैट पार्ट, दिस इज द स्ट्रक्चर ऑफ एचडीआई। लेकिन ये जो आपके सामने स्ट्रक्चर है, ये स्ट्रक्चर वो स्ट्रक्चर नहीं है जो 1990 के इंडेक्स में था। इट इज द न्यू स्ट्रक्चर विच हैज बीन इंट्रोड्यूस्ड बाय द यूएनडीपी सिंस ईयर 2010 2010। अब आप 2 मिनट इसको समझ लें तो आपको आसान हो जाएगा। यानी 1990 में जब ये इंडेक्स शुरू किया गया था, तब उसके जो डायमेंशंस, इंडिकेटर्स और मेजरमेंट थे, हम उसको केवल रेफर कर रहे हैं, एंड दैट स्ट्रक्चर कंटिन्यूड टिल 2010, एंड 2010 दिस स्ट्रक्चर वाज रिफाइंड, रिन्यूड, अमेंडमेंट टू मेक इट अ बेटर इंडेक्स ऑफ डेवलपमेंट।
दैट इज नॉट अ मेजर चेंज. अब देखिए 1990 से 2010 तक जो इंडेक्स था उसमें भी तीन डायमेंशंस थे और यही डायमेंशंस तब भी थे, लाइफ, एजुकेशन एंड इनकम. इसमें कोई चेंज नहीं है, इट इज सिमिलर. यानी दीज थ्री डायमेंशंस आर कंटिन्यूइंग सिंस 1990 टिल डेट, नो चेंज. नाउ कमिंग टू इंडिकेटर्स, 1990 का फर्स्ट डायमेंशन था लाइफ और उसका इंडिकेटर वही था जो आपके सामने है, दैट इज लाइफ एक्सपेक्टेंसी एट बर्थ इन ईयर्स. देयर इज नो चेंज इन फर्स्ट डायमेंशन और फर्स्ट इंडिकेटर, इट इज सिमिलर. सेकेंड डायमेंशन जो आपके सामने है वो एडुकेशन है एंड सेम डायमेंशन वॉज ऑल्सो देयर इन 1990. No change in dimension also, but indicators have been changed. Indicators have been changed. 1990 में education में दो indicators हुआ करते थे, अभी दो indicators हैं, लेकिन तब जो indicators हुआ करते थे उसमें पहला indicator था adult literacy rate. एक इंडिकेटर था एडल्ट लिटरेसी रेट या वयस्क साक्षरता दर, और सेकेंड इंडिकेटर था ग्रॉस इनरोलमेंट रेशियो या समग्र नामांकन दर. नाउ दीज टू इंडिकेटर्स हैव बीन रिप्लेस्ड बाय दीज टू न्यू इंडिकेटर्स विच यू कैन सी नाउ, दैट इज मीन ईयर्स ऑफ स्कूलिंग एंड एक्स expected years of schooling. It means the major change that has been made in this index is actually the indicators of education. इसे बदल दिया गया है. पहले आप समझते हैं, इसके बाद हम लोग बात करते हैं. Third dimension of the original index was also income. It is still income. There is no change. But indicator has been changed a little. Earlier it was per capita gross domestic income. Now it is per capita gross national income. The only change is from domestic to national, and measurement was same. It was per capita in US dollar at triple P purchasing power, it was same. Only change is the new measurement is both based on gross national income. Earlier wise it was gross domestic income. The basic structure of the HDI is similar, but some refinement in the indicators so that it is a better reflection of human development. Therefore, if you read some old books, they may give you the old structure. If you go through the old edition, then they will not show the change. This change has been made since 2010. And till date, it is the same which I have presented before you. So, मैंने आपको बता दिया कि पहले और अब में अंतर क्या है. डायमेंशन में कोई अंतर नहीं है, पहले भी तीन डायमेंशन थे, तीन आयाम और चार संकेतक पहले भी थे, आज भी हैं. पहले भी चार संकेतक थे, आज भी चार संकेतक हैं. आयाम तीन थे, आज भी तीन है, लेकिन अंतर जो है वो शिक्षा में अंतर है, जहां पे दोनों संकेतक बदल दिए गए हैं, और आय में अंतर है, जहां पर राष्ट्रीय आय हम गणना कर रहे हैं, पहले ये घरेलू आय हुआ करती थी. Now tell me, have you clearly understood the difference or the change from HDI what it was in initial 20 years? दो दशक हो गए 2010 में, तो 20 साल बाद उन्होंने उसको refine किया. Since 1990 to 2010, it remained the same old structure, but 2010 में they changed that structure. Mainly refinement indicators
and has come out with a new index. So what we are discussing right now is the new index, which is also has completed 10 years. Since 2010, it is now 2020. Now, any question up to this part? Otherwise, I will move forward and tell you the meanings of the indicators. Is there any question from your side? No, sir. सर पहले ये जीडीपी से इसको मेजर किया जाता था, बाद में इसको जीएनपी क्यों किया गया? देखिए अंतर है डोमेस्टिक और नेशनल का, ठीक है? सवाल ये है कि पहले हम लोग घरेलू आय प्रति व्यक्ति देखते थे, अब हम लोग राष्ट्रीय आय प्रति व्यक्ति देखते हैं। प्रति व्यक्ति तब भी था, अब भी है, केवल घरेलू और राष्ट्रीय का फर्क है। आपने पूछा क्यों किया गया, तो आप ये जानते हैं कि 1990 के दशक में तमाम देशों ने ग्लोबलाइजेशन को अपनी इकोनॉमिक पॉलिसी का फोकस बनाया, इंक्लूडिंग इंडिया। हम लोग इस हिस्टोरिकल बैकग्राउंड की बात पहले भी कर रहे थे, जहां पर हम लोगों ने अपने फॉरेन बाउंड्रीज ओपन करना शुरू किया, फॉरेन ट्रांजैक्शंस के रिस्ट्रिक्शंस हटाने शुरू किए, ग्लोबल ट्रेड में तेजी से वृद्धि हुई, और ग्लोबल ट्रेड को प्रोत्साहित करने के लिए 1995 में पहली बार एक नया ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन बना, जिसका नाम था वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन, WTO। बड़ी मात्रा में मल्टीनेशनल कॉरपोरेशंस का आवागमन शुरू किया, फॉरेन इनकम हमारे प्रॉस्पेरिटी का एक बहुत बड़ा आधार बनी, फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट अट्रैक्ट करना शुरू किया हम लोगों ने, और बाहर निवेश करना भी शुरू किया। यानी हमारा इनकम का जो मेन सोर्स था वो अब तक डोमेस्टिक बाउंड्री तक सीमित था, नाउ इट ओपेंड द ग्लोबल अपॉर्चुनिटीज इन अ बिग वे, दैट इज द ग्लोबलाइजेशन। इसलिए हम लोग कहते हैं कि अगर कोई पूछे कि व्हाट इज ग्लोबलाइजेशन, वैश्वीकरण क्या है, तो आप क्या बताएंगे इसको, ताकि आप बात समझ सके नेशनल की हम बात क्यों कर रहे हैं। इफ समबडी आस्क यू व्हाट इज ग्लोबलाइजेशन इन सिंपल सेंटेंस, तो व्हाट विल योर आंसर? ट्रेड बियॉन्ड द फिजिकल बाउंड्री ऑफ द कंट्री, इट इज द मूवमेंट ऑफ ऑल टाइप्स ऑफ रिसोर्सेज, इंक्लूडिंग ह्यूमन रिसोर्सेज, फाइनेंशियल रिसोर्सेज, टेक्नोलॉजी, etcetera, etcetera. It is not confined to only trade. Techniques transfer, human people transfer from one place to other place, etcetera. It covers a lot of things. Finance, technology, assets, etcetera, etcetera. But if I want to tell you the meaning of globalization in a very simple sentence, which covers everything, then if you listen this sentence, what I say, you will understand the meaning of globalization. I say, where geography ends, that is G for geography, where geography ends, globalization begins. जहां भूगोल समाप्त होता है वहां वैश्वीकरण प्रारंभ होता है। That is, there are no geographical boundaries. तभी हम लोग कहते हैं ना ग्लोबल विलेज, एंड वाई नॉट वी सी ग्लोबलाइजेशन एज ग्लोबल सिटी, वाई वी कॉल ग्लोबल विलेज? कभी सोचा आपने कि हम लोग कहते हैं ग्लोबलाइजेशन हैज
क्रिएटेड ग्लोबल विलेज, क्यों नहीं कहा कि ग्लोबल सिटी? ये सोचिए, बिकॉज इन विलेज पीपल आर मोर कनेक्टेड टू ईच अदर वेरी क्लोजली, दैट इज कंसेप्ट ऑफ विलेज, नॉट सिटी. इन सिटी पीपल डोंट नो, यू लिव इन फ्लैट्स, यू डोंट नो हु इज लिविंग नेक्स्ट डोर, दैट इज कॉल्ड ग्लोबल विलेज, जहां पर लोग अधिक घनिष्ठ रूप से एक दूसरे से जुड़े रहते हैं, चाहे वित्तीय हो, चाहे भौतिक हो, चाहे मानवीय हो, चाहे तकनीक हो, ये सारी चीजें जो हैं उसमें आती हैं. अगर आप आज भारत के भी स्ट्रक्चर के ऊपर एक ब्रीफ, बहुत सिंपल एग्जांपल्स देखें, तो आप देखेंगे कि बहुत सारे लोग भारत के, बहुत सारे यूथ आज विदेशों में नौकरी कर रहे हैं, और अगर इंडिया में भी हैं तो वो इंडिया में रहकर फॉरेन कंपनीज के लिए अपनी सर्विसेज प्रदान कर रहे हैं. आप ऐसे अनेक लोगों को जानते होंगे, बताइए जानते हैं कि नहीं ऐसे लोगों को, अपने शहर में जानते होंगे कि दे आर वर्किंग फॉर अमेरिकन कंपनीज इन योर ओन नेटिव प्लेस, अपने यहां रहकर वर्क फ्रॉम होम कर रहे हैं, बट वो वर्किंग फॉर कंट्रीज ऑफ of some other place, some other country. तो बताइए, आज हमें ये बताइए सोचकर कि आज अगर हम अपनी इनकम को देखें इंडिया इंडियन कंटेक्स्ट में, तो हम डोमेस्टिक इनकम को देखना बेहतर होगा या नेशनल इनकम को देखना बेहतर होगा? नेशनल इनकम सर. नेशनल इनकम सर. मेरे ख्याल से आपको आंसर समझ में आ गया होगा क्यों हम लोग स्विच ओवर कर गए फ्रॉम डोमेस्टिक टू नेशनल. मैंने आपको कई एग्जाम्पल दिए और ये बात हर देश के लिए है. यस सर. इट इज ग्लोबल ट्रांजैक्शंस ऑफ वेरियस टाइप्स ऑफ मेन एंड मटेरियल, टेक्नोलॉजी, नो हाउ, एवरीथिंग. देयरफॉर नेशनल इनकम हैज बिकम मोर इंपॉर्टेंट देन डोमेस्टिक इनकम. एंड यू नो द डिफरेंस, यू नो द मीनिंग ऑल्सो. आपने फर्स्ट ईयर पढ़ ही लिया होगा कि व्हाट इज द मीनिंग ऑफ नेशनल इनकम, व्हाट इज मीनिंग ऑफ डोमेस्टिक इनकम, दोनों में अंतर आप जानते होंगे. बताइए कि आप में शायद सभी लोग ग्लोबलाइजेशन जो टर्म है इसकी मीनिंग जानते हैं. मैंने इसको बड़ा एक सिंपल वे में प्रेजेंट किया आपके सामने. मैंने कहा कि इंस्टेड ऑफ सेइंग दैट इट इज कल्चरल, इट इज फाइनेंशियल, इट इज ह्यूमन, एटसेट्रा एटसेट्रा, मैंने कहा वेयर ज्योग्राफी एंड्स ग्लोबलाइजेशन बिगिंस. अब बताइए कि सपोज आई आस्क यू क्वेश्चन, वेदर यू आर इन सपोर्ट ऑफ ग्लोबलाइजेशन और यू अपोज ग्लोबलाइजेशन, आप इसके समर्थक हैं या इसके समर्थक नहीं है ग्लोबलाइजेशन के? समर्थक ये नहीं हो सकता, ये नहीं हो सकता कि है भी नहीं भी जब आपके सामने सर, क्योंकि आपके सामने आता है जब केबीसी है 50-50, तो आपने कहा ए आंसर भी है बी आंसर भी है, नहीं होता ना. यू हैव टू पिक वन आंसर एंड यू हैव टू गिव योर आर्गुमेंट्स कि व्हाई यू सपोर्ट. लाभ तो हो रहा है लेकिन जो और जो निचले स्तर पर जो सेक्टर काम करते हैं उनको उनकी बढ़ोतरी नहीं होती है, वो उनका रोजगार और नीचे चला जाता है इससे. सर ग्लोबलाइजेशन इन केस ऑफ इंडिया और इन द केस ऑफ वर्ल्ड, आई कैन टॉक अबाउट इन केस ऑफ इंडिया आल्सो एंड इन केस ऑफ वर्ल्ड, सेम थिंग एट ग्लोबल लेवल. Because when I said that where geography ends, globalization begins, it is not only for India, it is for all of the countries. चलिए, अब मैं से बहुत सारी बात नहीं करूंगा, but I just want to tell you one very interesting thing. एक बहुत बड़े economist हैं, जगदीश भगवती. He is based in US, Jagdish Bhagwati. और उनकी बड़ी एक इंपॉर्टेंट किताब है In Defense of Globalization. किताब का टाइटल है In Defense of Globalization. And see,
what he has written as an opening sentence in his book. Totally different way of writing and going deep into the argument. Jab maine pucha ki whether you support it or oppose it, it is the argument. वो लिखते हैं बड़ा इंटरेस्टिंग लिखा उन्होंने उनका कि द टर्म ग्लोबलाइजेशन इज वेरी कॉन्ट्रोवर्सियल बिकॉज इट कंटेन्स 13 अल्फाबेट्स 13. आप समझिए 13 चाहे इंडिया में हो चाहे ग्लोबली हो 13 जब भी अंक आता है तो कुछ हम लोग अलग तरह से सोचने लगते हैं. हाँ या नहीं बताइए. 13 yes, sir. आप देखिए ग्लोबलाइजेशन को अपनी उंगलियों पे आप ग्लोबलाइजेशन को अपनी उंगलियों पे गिन रहे हैं ना सब लोग. कितने अल्फाबेट्स हैं देख रहा हूँ. दिखाई दे रहा है कि आप गिन रहे हैं भले ही आप ना दिख रहे हूँ. यस सर गिन लिया. गिन लिया ना. अच्छा बताइए मैंने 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 कैसे जाना कि आप उंगली पे गिन रहे हैं. सर मैंने लिखा था उस पे कर गिन रहे हैं सर. गिन रहे हैं कि नहीं. गिन रहे हैं ना. यस सर. अब बिना बिना उंगली के सारा लिए गिन लिया आपने. उंगली सारा लिया था ना. यस सर. कैसे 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 समझा मैंने बताइए कैसे जाना ये. सर क्योंकि आपने बोला कि 13 अल्फाबेटिकल वर्ड है तो जाहिर सी बात है. नहीं मैंने ये कैसे जाना कि आप इसको गिन रहे हैं. मैं तो ये पूछ रहा हूँ. बोला ही 13 है. वो तो जगदीश भगवती ने लिखा है और आपने गिना भी. क्योंकि हम लोग कुछ देर तक शांत नहीं नहीं सर आपने बोला सर कंट्रोवर्सियल है इसलिए सर. नो नो दिस इज ह्यूमन नेचर है. नहीं नहीं दिस इज नोन एज बंगाल का जादू. उससे मैंने जाना ये. सर ये ह्यूमन साइकोलॉजी है. ये बंगाल का जादू है सर. हम लोगों को भी सीखना है. मैंने जादू देख लिया ये. एनीवे चलिए नाउ ही हम लोगों को भी सिखा दे जादू. नहीं हम जादू चलाएंगे तो फिर गड़बड़ हो जाएगा ना. जादू कभी कभी चला रहे हैं तो शुरुआत की हम लोगों ने जादू की. देखिए मैं जादू देख लिया कि आप गिन रहे हैं. कुछ लोग लिख के गिन रहे हैं कुछ लोग गिन के मन में गिन रहे थे. एनीवे देखिए उन्होंने क्या लिखा. उन्होंने कहा द टर्म ग्लोबलाइजेशन इज अ वेरी कॉन्ट्रोवर्सियल टर्म एज इट कंटेन्स 13 अल्फाबेट्स एंड बिकॉज ऑफ इट्स कॉन्ट्रोवर्सी देयर लार्ज नंबर ऑफ इकोनॉमिस्ट हु सपोर्ट इट And a large economies who oppose it. दोनों पक्ष हैं. बहुत सारे तर्क इसके पक्ष में भी हैं और बहुत सारे तर्क इसके विपक्ष में भी हैं. और इन रीजन मैंने क्यों ये बात रखी आपके सामने. देखिए सिंपल व्हाट इज टोटली डिफरेंट वे ऑफ राइटिंग. मैंने किसी ने नहीं सोचा होगा कि हम ग्लोबलाइजेशन में कितने अक्षर हैं और 13 क्या अंक क्या है. देखिए अक्सर हम लोग भले ही वो क्यों है मुझे मालूम नहीं लेकिन हम लोग एक 13 को तेरही. देखिए अशुभ है कि नहीं तेरही. 13 यस सर. यस सर. इंक्लूडिंग वेस्टर्न कंट्रीज में भी इफ यू गो टू एन होटल दे विल हैव रूम नंबर 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 12 एंड देन 14. देयर इज नो रूम नंबर 13 बिकॉज पीपल वांट टू स्टे देयर. दिस इज सच टाइप ऑफ परसेप्शन ऑफ पीपल अक्रॉस द वर्ल्ड. और इसको हम लोग बहुत इंटरेस्टिंगली देख सकते हैं. अपोलो 11 ऑफ अमेरिका लैंडेड इट मून. अपोलो 12 लैंडेड इन मून बट अपोलो 13 मेड अ फियास्को एट कुड नॉट लैंड. अगेन अपोलो 14 लैंडेड. जब हम लोग पढ़ते थे तो हमारे टीचर थे यूनिवर्सिटी में द ग्रेट टीचर प्रोफेसर मानस मुकुल दास इंग्लिश में. वो मैकबेथ का ओपनिंग सीन पढ़ा रहे थे. आप कई लोगों ने मैकबेथ पढ़ा होगा. बताइए सर आपने क्या नाम बताया था इकोनॉमिस्ट का. जगदीश भगवती. बहुत फेमस इकोनॉमिस्ट हैं भाई. जगदीश भगवती बहुत बड़ा नाम है. थैंक यू सर. जगदीश भगवती उनकी किताब का नाम है इन डिफेंस ऑफ ग्लोबलाइजेशन.
I will keep on telling you so many books, time, which is not the usual textbook but reference books. क्योंकि मेरी आदत है मैं कभी भी रेगुलर टेक्स्ट बुक पढ़ता ही नहीं. आई नेवर गो थ्रू रेगुलर टेक्स्ट बुक जो आप पढ़ते हैं. आई गो थ्रू माई ओन सोर्सेज, ओरिजिनल बुक्स, रिपोर्ट्स एटसेट्रा, न्यूज पेपर्स, देन आई प्रिपेयर माई ओन डिस्कशन वे. चलिए, हम लोग ये बात कर रहे थे कि जो मैंने यहाँ पे फोकस किया कि ये जो एचडीआई है उसका स्ट्रक्चर आज क्या है, और इसी रेफरेंस में बताया कि ये पहले क्या था और चेंज क्यों है. तो आपने इसमें सवाल पूछा था, किसी ने पूछा कि जीडीपी से जीएनपी क्यों चले गए, तो मैंने उसका जवाब दिया. उसके मैंने बहुत सारे रीजन साइड किए कि वाई नेशनल इज मोर इम्पोर्टेंट देन डोमेस्टिक नाउ. तो 2010 में ये बदलता है. 20 साल हम डोमेस्टिक पर ही मेजर कर रहे थे, लेकिन सडनली वी रियलाइज दैट नाउ, स्पेशली आफ्टर डब्ल्यूटीओ बन गया, उसके भी एक दशक पूरे हो गए, तो हमें लगने लगा कि नहीं, अब आय को मापने का कहीं अधिक सशक्त आधार राष्ट्रीय है जो बेहतर रिफ्लेक्ट करता है हमारे लिविंग स्टैंडर्ड को, न कि डोमेस्टिक. दैट इज वाई वी शिफ्टेड टू नेशनल फ्रॉम डोमेस्टिक. एंड अदर टू चेंजेस वर एक्चुअली इन द इंडिकेटर्स ऑफ एजुकेशन. जो मैंने आपसे पहले कहा कि पहले ये जो इंडिकेटर्स थे, एक था आपका एडल्ट लिटरेसी रेट, वह साक्षरता दर, और सेकेंड था ग्रॉस इनरोलमेंट रेशियो, समग्र नामांकन दर. ये दोनों इंडिकेटर्स बदलकर अब हो गया मीन ईयर्स ऑफ स्कूलिंग, एक्सपेक्टेड ईयर्स ऑफ स्कूलिंग. साथ में एक और चेंज, जब एजुकेशन में दो इंडिकेटर्स जो पहले वाले थे उसमें एक था वयस्क साक्षरता दर या एडल्ट लिटरेसी रेट. तो एक मिनट हम उसकी बात कर लें तो आपको समझ आ जाएगा कि क्या चेंज है नए में. हालांकि आपको पुराना लिखना नहीं है, लिखना आपको नया ही है. जब स्ट्रक्चर एस जाए तो आपको यही लिखना जो आपके सामने है, लेकिन हम रेफर कर रहे हैं सो दैट यू कैन अंडरस्टैंड चेंज ऑल्सो. और कभी मान लिया आ गया कि इसमें क्या चेंज किया गया तो आप वो भी आपकी जानकारी में हो जाएगा. तब ये था कि एडल्ट लिटरेसी रेट एंड ग्रॉस इनरोलमेंट रेशियो, दीज वर टू इंडिकेटर्स ऑफ वन डायमेंशन, दैट इज एजुकेशन. एंड नाउ द चेंज, नाउ these two indicators of education were not equally weighted, their weightages were also assigned differently. But now these two indicators of the current HDI is also based on two indicators, but these two indicators are equally weighted, that is 1/2, 1/2. So 1/2 weight of schooling mean years, 1/2 is schooling expected years, and 1/2 + 1/2 means one, that is one dimension of education. I will discuss it later on also, but earlier it was not equally weighted two indicators, they are differently weighted two indicators. Now tell me, what is the simple meaning of adult literacy rate, which was an indicator of education of earlier HDI. आप अंतर समझ रहे, मैं अंतर बहुत फोकस कर रहा हूं. मैंने कहा पहले भी शिक्षा का आयाम था, अभी शिक्षा का आयाम है, लेकिन पहले शिक्षा का आयाम था उसमें दो संकेतक थे. उसमें एक था वयस्क साक्षरता दर, दूसरा था समग्र नामांकन दर. किंतु इन दोनों संकेतकों के भारांश समान नहीं थे, भारांश अलग अलग थे, एक का कम और एक का अधिक होगा, लेकिन वर्तमान में जो संकेतक है उनके भारांश भी बराबर है, उसमें कोई अंतर नहीं है. दोनों को बराबर महत्व दिया गया है, भारांश मतलब महत्व दिया गया है. जो पुराने थे उसको हम एक मिनट चर्चा कर लें. पहला एक संकेतक था उसमें वयस्क साक्षरता दर. आप इस शब्द से क्या समझते हैं? व्हाट इज एडल्ट लिटरेसी रेट? व्हाट डू यू मीन बाय दिस? सर 18 साल से ऊपर जो है. कितने साल से? सर 15 इयर्स से. 18 इयर्स सर. 15 इयर्स सर. 15 इयर्स सर. जो और देने का उसको अधिकार दिया गया उसको ऐड किया जाएगा एडल्ट में. व्हेनेवर
we discuss about global organizations or global reports, they take adult as the age group 15 years and above, 15 साल अथवा उससे अधिक के लोग. इसका कोई मतलब वोटिंग राइट से नहीं है, इसका कोई मतलब मिनिमम एज ऑफ मैरिज से नहीं है, इसका कोई मतलब इन बातों से है ही नहीं. ये केवल एज कट ऑफ है, एज कट ऑफ है, बाकी डायमेंशन से कोई मतलब नहीं है इसका. वैश्विक स्तर पर एडल्ट शब्द जब आता है तो उसका अर्थ है 15 वर्ष तथा उससे अधिक आयु के लोग. बात क्लियर हुई कि नहीं? इज इट ओके और नॉट? यस सर. नाउ व्हाट इज द मीनिंग ऑफ लिटरेसी रेट? क्योंकि शब्द था एडल्ट लिटरेसी रेट. Who can read and write? किसे हम लिटरेट, किसे हम साक्षर कहेंगे? आपने कहा हु कैन रीड एंड राइट. ओके, एनी अदर आंसर, एनी अदर व्यू? सर वो प्राइमरी एजुकेशन लिया हो. नहीं नहीं, देखिए बस ये हम लोग गलती करते हैं. एजुकेशन और लिटरेसी में फर्क है भाई. सर लिटरेसी रेट मींस एबव 15 एबव द एज ऑफ 15 हाउ मच? प्लीज प्लीज प्लीज, आई एम नॉट टॉकिंग अबाउट द टर्म एडल्ट और नॉन एडल्ट. आई एम सिंपली आस्किंग यू व्हाट इज द मीनिंग ऑफ लिटरेसी रेट. बस बिकॉज लिटरेसी रेट, लिटरेसी रेट एडल्ट के लिए भी हो सकता है या लिटरेसी रेट पॉपुलेशन एज ए होल भी हो सकता है. हम उसकी बात ही नहीं कर रहे हैं यहाँ पर. हम तो बात कर रहे हैं लिटरेसी रेट का क्या मतलब है. द नंबर ऑफ लिटरेट पीपल्स पर 1000, कितने परसेंट लोग पढ़ लिख सकते हैं? लिटरेसी रेट मींस जब कहते हैं नंबर ऑफ लिटरेट पर्सन. सर 7 साल की आयु तक कितने बच्चे पढ़ लिख सकते हैं जो बताना हुआ है? आप क्यों बार बार एज को ला रहे हैं? आप क्वेश्चन समझ क्यों नहीं रहे हैं? प्लीज नंबर ऑफ पढ़ लिख सकता हो वही फैक्टर है. प्लीज अंडरस्टैंड द क्वेश्चन. हमने पूछा, पहले मैंने बताया कि जो पहले इंडिकेटर था वो था एडल्ट लिटरेसी रेट. देन आई टॉक टू व्हाट इज मीनिंग द एडल्ट. ओके, लीव द एडल्ट नाउ. नाउ सेकंड इज लिटरेसी रेट. नाउ आई एम आस्किंग व्हाट इज द मीनिंग ऑफ लिटरेसी रेट, बिकॉज लिटरेसी रेट कैन बी फॉर एडल्ट और कैन बी जनरल. सर जो अक्षरों को देखकर अब उसका भाव अर्थ समझ जाए उसको वो उसको कहें. देखिए लिटरेसी रेट सिंपली बिकॉज इन सर हु कैन रीड एंड राइट बहुत. ओके, because in every country it has a different parameter of measurement. In our country also this has changed dramatically because of time that we can discuss later on. But when you talk about literacy, it simply means a person who can read and write in any language. Now most important thing is read and write in any language with understanding. ये किसी ने नहीं कहा विद अंडरस्टैंडिंग. किसी एक ने बाद में भी बात की थी समझ लेता हो. सकता है कि आप अक्षर ज्ञान हो, आप लिख लेते हो, पढ़ लेते हो, लेकिन आपको समय नहीं आता हो कि क्या लिखा या क्या पढ़ा. देन यू आर नॉट लिटरेट. द मोस्ट इंपॉर्टेंट कैच वर्ड इज विद अंडरस्टैंडिंग. हु कैन रीड एंड राइट विद अंडरस्टैंडिंग. जब आप कहते थे एडल्ट लिटरेसी रेट, इसका मतलब 15 वर्ष से अधिक आयु के जनसंख्या के लिए आप देख बात कर रहे हैं कि ऑफ दिस कट ऑफ एज द पर्सन हु कैन रीड एंड राइट इट विद अंडरस्टैंडिंग इन ए लैंग्वेज. सो समवन हैज म्यूटेड यू. सर आप म्यूट हो गए सर.
Can you hear me now? Yes. Sir. Yes, sir. Yes, sir. Is it visible also? Is it visible? Yes, sir. Okay. Now, my question was, what is adult literacy rate? Now, there is one more concept, although it is not a part of this discussion here, but because it reminded me that at least I should tell you something. There is one more concept, that is adult functional literacy rate. That one more word is there, functional. अभी हमने बात कहे थे साक्षरता दर, फिर वयस्क साक्षरता दर, अब हम कह रहे हैं वयस्क क्रियात्मक साक्षरता दर, एडल्ट फंक्शनल लिटरेसी रेट। तो व्हाट इज दिस मीनिंग ऑफ एडल्ट फंक्शनल लिटरेसी रेट? कैन एनीबडी टेल मी? ओके, लेट मी गिव यू सिंपल आइडिया. Actually, this concept is applicable or developed, conceptualized by a group of countries known as OECD, it is Organization for Economic Cooperation and Development, OECD countries. That is, in simple term, it is a group of developed countries. Now, they have come up with the concept, because when we measure poverty, then for these countries we use the term adult functional literacy, and other than other countries, for developing countries we use the term adult literacy rate only. Therefore, you must know at least briefly what is the meaning of adult functional literacy. Now, very interestingly, they have defined, OECD group has defined very interestingly the term adult functional. They say functional literacy means a person who can read and understand clearly the instructions written on a bottle of medicine and administer the medicine accordingly. बड़ा interesting है, अर्थात ये विकसित देशों के लिए लागू होता है, हम लोगों के लिए लागू नहीं होता. वो कहते हैं कि कार्यात्मक साक्षरता का अर्थ ऐसे व्यक्तियों से है जो दवा की शीशी पर लिखे हुए निर्देशों को पढ़कर समझकर उसे कार्यान्वित कर सके. दैट इज नोन एज फंक्शनल. और ये डेफिनेशन हम लोगों के देशों के लागू नहीं होता. अगर हम लोगों के देशों में लागू होगा तो पता नहीं कितने ही लोग इलिटरेट साबित हो जाएंगे, अगर हम लोग ये वाला हिस्सा देखें तो. You got the meaning? Simply? Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. इसमें हम लोग बहुत सारे एग्जाम्पल देते हैं, अगर हम लोग फेस टू फेस क्लास में होते बड़ा इंटरेस्टिंग एग्जाम्पल देता है, बट दैट इज नॉट पॉसिबल हियर. चलिए, तो ये तो था जो पुराना मैं बात कर रहा था, जो पुराना वाला इंडेक्स था उसमें वन वाज एडल्ट लिटरेसी रेट एंड सेकंड वाज ग्रॉस इनरोलमेंट रेट. वो बहुत आसान है, यानी डिफरेंट एज ग्रुप्स के स्कूल गोइंग एज के बच्चे, कितने बच्चे किसी देश में हैं उस डिफरेंट एज ग्रुप्स में, और उनमें से कितने बच्चे स्कूल में इनरोल्ड हैं. मान लीजिए किसी एज ग्रुप में 100 बच्चे हैं, मैंने अपने का 7 to 8 एज ग्रुप में 100 बच्चे हैं, उसमें से 80 इनरोल्ड हैं, तो इनरोलमेंट रेशियो इज 80%. जाहिर सी बात है रेशियो कम होगा तो देश का एजुकेशन का मेजरमेंट लोअर होगा, रेशियो बड़ा होगा तो ज्यादा होगा. तो सिंपल कहानी है थी, लेकिन अब वो इंडिकेटर यहाँ पर नहीं है. मैंने जिस बात के लिए मैं एम्फेसाइज कर रहा हूँ इस रेफरेंस में, वो बात यह है कि आपने दोनों का अर्थ समझा कि जो ओल्ड इंडेक्स था उसमें जो दो इंडिकेटर्स थे, दो इंडिकेटर्स वर एडल्ट लिटरेसी रेट and gross enrollment ratio, and both of these were not equally weighted, means equal importance was not given to these two, but different importance were given to these two. Now tell me, which of these you think should be given more importance? जो दो सूचक थे
दोनों का मैंने बहुत ब्रीफली आपको अर्थ बताया और मैंने ये आपको बात स्पष्ट की कि इन दोनों को यूएनडीपी ने बराबर का भारांश या महत्व नहीं दिया था, अलग अलग भारांश दिया था। जैसे अभी जो है 1/2 दोनों का इक्वल है, दोनों को जोड़ेंगे तो 1 आएगा, लेकिन उस समय इक्वल नहीं था, अनइक्वल था, जोड़ेंगे तो 1 ही आएगा क्योंकि डायमेंशन इज 1। बट व्हाट इज योर ओपिनियन, किसे अधिक भारांश दिया गया रहा होगा, बताइए सर। फर्स्ट वन किसे? एडल्ट लिटरेसी रेट। क्यों? अगर ऐसा है तो क्यों? क्योंकि सर इसमें एनरोलमेंट वाले तो आ जाएंगे साथ में, प्लस नॉन एनरोलमेंट जो ओल्ड होंगे वो भी पॉपुलेशन आ जाएगी। देखिए दो वजह थी उस वक्त, वजह ये थी, पहली बात तो ये थी कि एडल्ट लिटरेसी रेट पॉपुलेशन साइज में बहुत बड़ा है। किसी भी कंट्री में 15 एंड अबव मींस एडल्ट, यानी 60 के भी आ जाएंगे, 70 के भी आ जाएंगे, 50 के भी आ जाएंगे, लेकिन क्या 60 70 80 वाले स्कूल इनरोलमेंट भी आएंगे, इनरोलमेंट रेशियो में? नो सर, वो तो नहीं आएंगे। इसलिए एज फार एज द पॉपुलेशन साइज इज कंसर्न्ड, एडल्ट साइज इज मच मच बिगर देन स्कूल गोइंग एज साइज, नंबर वन। नंबर टू, यूएनडीपी ने ये कहा कि द रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ एडल्ट और द पेरेंट्स इज मच मोर देन चिल्ड्रन। वो कहते हैं कि इफ एडल्ट आर लिटरेट, अगर माता पिता पढ़े लिखे हैं, साक्षर हैं, तो देन दे विल प्रमोट देयर चिल्ड्रन ऑल्सो टू बी एजुकेटेड, दे विल ऑल्सो इम्पार्ट एजुकेशन टू देयर चिल्ड्रन। तो उनका उनकी भूमिका रोल भी बड़ा है, ना केवल उनकी संख्या बड़ी है बल्कि उनकी जिम्मेदारी या उनकी भूमिका भी बड़ी है। और हम लोग आगे बात करेंगे जब जेंडर पे आएंगे तो हम कहेंगे स्पेशली वुमेन लिटरेसी, वुमेन एजुकेशन इज मोर इंपॉर्टेंट, बिकॉज व्हेन मदर इज लिटरेट द होल फैमिली बिकम्स लिटरेट। दैट आई डिस्कस इन सेकंड इंडेक्स जीडीआई, वहां मैं बात करूंगा। देयरफॉर दे यूएनडीपी हैड असाइंड 2/3 वेटेज टू एडल्ट लिटरेसी एंड 1/3 वेटेज टू इनरोलमेंट, 2/3 प्लस 1/3 इक्वल टू 1। एक हल्की सी बात आपको समझ में आ गई होगी, इज इट ओके? बट दैट इज द ओल्ड कंसेप्ट, आई जस्ट रेफर टू इट बिकॉज समटाइम इफ यू गो थ्रू द ओल्डर एडिशन ऑफ द बुक्स यू मे थिंक वाई इट वॉज सो एंड वॉट इज द न्यू। नाउ न्यू इज ऑल्सो 10 year ओल्ड बिकॉज इट वॉज स्टार्टेड 110, नाउ द लेटेस्ट एडिशन 120, ये भी 10 साल पुराना हो गया लेकिन आज की तारीख में ही है। नाउ कमिंग टू द मीनिंग्स ऑफ दीज फोर इंडिकेटर्स वेरी ब्रीफली, हम एक एक सेंटेंस में चाहते हैं कि इनकी मीनिंग भी समझ लें आप। फर्स्ट इज लाइफ एक्सपेक्टेंसी एट बर्थ, क्या समझते हैं आप इससे बताइए, इफ योर ओन वर्ड्स, जन्म के समय जीवन प्रत्याशा या प्रत्याशित आयु जो भी आप कह लें, क्या मतलब आप समझते हैं इस बात से? सर एवरेज ऑफ ईयर ए पर्सन कैन लिव, के समय, बिकॉज सर नंबर ऑफ चिल्ड्रंस खत्म, बात खत्म हो गई, बात पहला ही वर्ड रॉन्ग हो गया आपका, रॉन्ग आंसर सर। सर जो बर्थ के समय जैसी कंडीशन और एनवायरनमेंट है, अगर उसी एनवायरनमेंट को सेम खींचते तो वो जो भी मतलब कि बच्चा है वो कितने साल तक जिएगा? हाँ, दैट इज देखिए सामने मैं इसको बता, मैंने लिखा भी है इसको कि ये जो आपने मीनिंग बताई कि व्हाट इज द मीनिंग ऑफ लाइफ एक्सपेक्टेंसी एट बर्थ, एक्चुअली हम लोग जन्म के समय जीवन प्रत्याशा को बहुत तरह से देख सकते हैं। जीवन प्रत्याशा को एट टाइम ऑफ बर्थ देख सकते हैं, एट एज 1 देख सकते हैं, एज 2 देख सकते हैं, एंड सो ऑन।
मैंने बहुत सिंपल एक सेंटेंस लिखा है, उससे आपको बात क्लियर हो जाएगी। मैं लिखा है नंबर ऑफ इयर्स अ न्यू बॉर्न इन्फेंट, जिसने कहा था चिल्ड्रेन वो अपने को करेक्ट कर ले, चिल्ड्रेन नहीं, नवजात शिशु, शिशु और बच्चे में फर्क होता है, चाइल्ड और इन्फेंट में फर्क होता है। एनीवे नंबर ऑफ इयर्स अ न्यू बॉर्न इन्फेंट कुड एक्सपेक्ट टू लिव इफ prevailing patterns of age-specific mortality rates at the time of birth stay same throughout the infant's life। ये कहते हैं कि किसी शिशु के जन्म के समय आयु विशिष्ट मृत्यु, age-specific mortality, आयु विशिष्ट मृत्यु की जो दरें विद्यमान थीं, अगर वो दरें अनचेंज्ड बनी रहें उस शिशु के पूरे जीवन काल में, मीन्स रे रिमेन अनचेंज्ड थ्रू आउट द इन्फेंट लाइफ, यानी द कंडीशंस ऑफ मॉर्टेलिटी एट टाइम ऑफ बर्थ इफ दे रिमेन कॉन्स्टेंट और अनचेंज्ड, then in view of those conditions of mortality prevailing, how many years on an average a newborn baby could expect to live? Now tell me, what have you gathered out of this one simple sentence which expresses the meaning of life expectancy at birth? आप में से कई लोग, आई होप सम ऑफ यू मस्ट हैव गॉन थ्रू अ कंसेप्ट कॉल्ड पॉपुलेशन पिरामिड, जनसंख्या पिरामिड, स्पेशली अगर आपने ज्योग्राफी सब्जेक्ट लिया है तो उसमें तो पॉपुलेशन पिरामिड पढ़ाया जाता है। जी सर पढ़े। क्या है ये पॉपुलेशन पिरामिड, क्या है? अगर कोई आपसे मुझे लेमैन की जगह पूछे कि व्हाट इज पॉपुलेशन पिरामिड, तो मैं क्या बताऊं उसको? जनसंख्या पिरामिड किसे कहते हैं? ये क्या एक्सप्रेस करता है? पॉपुलेशन ऑफ डिफरेंट एज ग्रुप्स। तो आपका जवाब आधा सही है, आधा सही है, क्योंकि ये एक्स और वाई एक्सिस पर मेजर करता है अलग चीजें। एक्स एक्सिस पर मेजर करता है पॉपुलेशन साइज बेस्ड ऑन जेंडर, बेस्ड ऑन जेंडर, खाली जनसंख्या तो गलत हो जाएगा, फीमेल एंड मेल पॉपुलेशन सेपरेटली, यानी जब आप बेस बनाते हैं एक ट्राइंगल ड्रॉ कर लेते हैं पिरामिड जैसे शक्ल ट्राइंगल, उसका परपेंडिकुलर ड्रॉ कीजिए अप टू बॉटम, टॉप टू बॉटम, जीरो आएगा एक्सिस में, जीरो आएगा सेंटर पॉइंट, तो राइट साइड यू शो फीमेल पॉपुलेशन, लेफ्ट साइड यू शो मेल पॉपुलेशन, यानी एक्स एक्सिस एंड एक्स डैश एक्सिस, फीमेल एंड मेल पॉपुलेशन, ये दिखाते हैं कि नहीं? पॉपुलेशन फीमेल जेंडर बेस्ड दिखाते हैं, एंड वाई एक्सिस पर आप दिखाते हैं एज ग्रुप्स, फाइव फाइव ईयर्स का एज स्पैन, दैट इज एज स्पेस शब्द जो है उसका मतलब है पांच पांच साल का एज गैप, जीरो टू फोर पहला एज ग्रुप है, फाइव टू नाइन सेकेंड एज ग्रुप है, टेन टू फोर्टीन थर्ड एज ग्रुप है, फिफ्टीन टू नाइनटीन नेक्स्ट एज ग्रुप है, एंड सो ऑन। वाई एक्सिस पर जब ऊपर की तरफ जाते हैं तो आपका एज ग्रुप बढ़ता जाता है, और हर बार राइट और लेफ्ट साइड पिरामिड के या ट्राइंगल के, बिकॉज पिरामिड शेप्ड स्ट्रक्चर, यू हैव फीमेल एंड मेल पॉपुलेशन। तो ये जो पांच पांच साल का गैप है दैट इज कॉल्ड एज स्पेसिफिक। एक और कंसेप्ट है जिन्होंने कहा कि हमने पॉपुलेशन पिरामिड पढ़ा है, किसी ने आंसर दिया मुझे, क्या आपने पढ़ा है एक और कंसेप्ट के अल्फाबेट के, आई जे के वाला के कह रहे हैं,
के फैक्टर एनालिसिस, के फैक्टर एनालिसिस, ये पढ़ा है आपने, के फैक्टर एनालिसिस। जिन्होंने पॉशन पिरामिड पढ़ा है, पॉशन ज्योग्राफी में पढ़ते हैं आप इसे, तो पिरामिड को पढ़ते हैं तो सर्टनली उसके साथ हम लोग लिंक कर देते हैं के फैक्टर एनालिसिस। नो आइडिया, नो आइडिया, यस और नो? नो सर। ओके ओके, सिंपल। के फैक्टर मींस, के मींस की, प्रमुख, के ई वाई, की फैक्टर एनालिसिस, यानी जैसे जैसे आप पिरामिड पर ऊपर की ओर जाते हैं, लाइफ स्पैन आपकी बढ़ती आती है, आपकी आयु बढ़ती आती है, तो हर आयु के बाद अगली आयु में जनसंख्या में कमी आएगी कि नहीं, सामान्यतः कमी आएगी कि नहीं? यस सर। 0 to 4 एज ग्रुप में जो पॉपुलेशन होगा, क्या वही 5 से 9 में भी होगा? क्या वही 10 से 14 में भी होगा? क्या वही 60 से 64 में भी होगा? क्या वही 65-70 में भी होगा? या ऊपर की ओर जाने पे जनसंख्या आकार कम होता जाएगा या बढ़ता जाएगा या सेम रहेगा? सर डिक्रीज होगा। डिक्रीज होगा, क्यों डिक्रीज होगा बताइए, डिक्रीज क्यों होगा? बड़ा सिंपल आंसर है भाई, बिकॉज सर नीचे वाला इंक्लूड नहीं किया जाएगा उसमें। अरे नहीं भाई, नीचे तो इंक्लूड आप कर ही नहीं रहे, आप स्ट्रेस बना रहे हैं। 0-4 का बना लिया, फिर उसको 5 से 9 का बना लिया, तो नीचे इंक्लूड 0 से 9 थोड़ी इंक्लूड कर रहे हैं। प्लीज लिसन केयरफुली, मैंने कहा 0 to 5 फर्स्ट एज ग्रुप, 0 to 4, देन 5 to 9, तो हमने जब 5 to 9 का, 0 to 9 थोड़ी कहा मैंने, सेकेंड एज ग्रुप, फिर 10 to 14 थर्ड एज ग्रुप। तो वेन यू से एज ग्रुप 10 to 14, इट मीन्स यू डोंट कंसिडर एट ऑल 0 to 10, उसको क्यों जोड़ेंगे आप 10 to 14 के, 0 नीचे क्यों जोड़ेंगे, ऊपर बात की क्यों जोड़ेंगे? मैंने सिंपल पूछा कि जैसे जैसे आपका एज ग्रुप बढ़ता जाता है ऊपर की तरफ, आप केवल वही एक, हर बार 5 साल की तो आयु का अंतराल लेते हैं, हर बार 5-5 साल का ले रहे हैं ना, तो क्यों ये डिक्रीज कर रहा है ऊपर जाने पर? सर डेथ रेट बढ़ जाता है, डेथ रेट बढ़ जाता है सर। सिंपल आंसर, सिंपल आंसर इज बिकॉज इन ईच एज इज ग्रुप, ईच एज ग्रुप नंबर ऑफ डेथ्स ऑकर, हर आयु में अनेक मृत्यु हो जाती है, तो जिनकी मृत्यु हो गई 0-4 वाले में, अब वो 5-9 में तो आएंगे नहीं, जिनकी मृत्यु हो गई 5-9 वाले में, वो 10-14 में भी नहीं आएंगे, इसलिए ऊपर की ओर ये सिकुड़ने लगता है। रीजन क्या है? रीजन है मॉर्टेलिटी रेट्स। अब आप अपने सामने पढ़िए, मैंने लिखा हुआ है एज स्पेसिफिक मॉर्टेलिटी रेट्स। अब यू कैन अंडरस्टैंड द मीनिंग वेरी क्लियरली नाउ। मैंने लिखा है कि नंबर ऑफ इयर्स अ न्यूबॉर्न इन्फेंट कुड एक्सपेक्ट टू लिव इफ प्रिवेलिंग पैटर्न्स ऑफ एज स्पेसिफिक मॉर्टेलिटी रेट्स एट द टाइम ऑफ बर्थ स्टे सेम थ्रू आउट द इन्फेंट्स लाइफ। जब किसी शिशु का जन्म हुआ, उसके जन्म के समय जो अलग अलग आयु विशिष्ट वर्ग में मृत्यु की प्रवृत्तियां दिखाई दे रही हैं, मृत्यु की दरें दिखाई दे रही हैं, अगर ये दरें ऐसे ही रहें, तो वह नवजात शिशु कितने वर्ष जीने की आशा कर सकता है ऑन एन एवरेज? दैट इज नोन एज लाइफ एक्सपेक्टेंसी एट बर्थ। इज इट क्लियर? इज इट क्लियर और नॉट? यस यस। Okay, now I am not move forward. I have just taken one meaning of one indicator only. Now, tell me what was the question last day? I have couple of minutes more. Sir. Yes. I think one or two questions were asked at the end last time. I told okay, let us discuss this tomorrow. सर एक क्वेश्चन है, बताइए बताइए क्वेश्चन क्या है, बताइए क्वेश्चन क्या है, बताइए तो। व्हाट इज ग्रोथ एनरोलमेंट रेशियो? आई गिव यू एग्जांपल आल्सो दैट इज सर कैपिटलिज्म इज बेटर और सोशलिज्म इज बेटर फॉर डेवलपमेंट। देखिए
सपोज दूसरा एग्जांपल ले रहा हूं, दूसरा एग्जांपल आपके सामने ले रहा हूं, इफ समवन ऑफर्स यू टू डिफरेंट फ्रूट्स, टू डिफरेंट फ्रूट्स, वन इज एप्पल वन इज ऑरेंज, एंड दे से विच इज बेटर, देन व्हाट विल यू आंसर? सर अपनी नीड्स के तरफ से देखेंगे सर, अकॉर्डिंग टू सीजन्स, अकॉर्डिंग टू सीजन. ओके सी, अब चलिए बदलते एग्जांपल, समबडी ऑफर्स यू टू चॉकलेट अकॉर्डिंग टू टेस्ट इंटरेस्ट अकॉर्डिंग सर, वन इज व्हाइट चॉकलेट वन इज ब्राउन चॉकलेट, नाउ टेल मी देयर इज नो सीजन नाउ व्हिच इज बेटर? जो महंगी हो सर, ब्राउन चॉकलेट, ब्राउन चॉकलेट इज बेटर. अगर ब्राउन चॉकलेट बेटर हो सपोज, तो व्हाई चॉकलेट मैन्युफैक्चरर्स विल मैन्युफैक्चर व्हाइट चॉकलेट सर अकॉर्डिंग टू द टाउमिंग, व्हेन दे नो ओनली ब्राउन चॉकलेट इज बेटर एंड देयर डिमांड. इफ यू से ब्राउन चॉकलेट इट मींस यू विल नॉट पिक व्हाइट चॉकलेट, देन व्हाई मैन्युफैक्चरर विल मैन्युफैक्चर व्हाइट चॉकलेट सर? बिकॉज़ देयर आर डिमांड फॉर व्हाइट चॉकलेट आल्सो. नो सिंपल आंसर इज, अगर आपके सामने कोई तीन चार चीजें हो और उनमें से आपको ये चुनना हो कि इनमें से कौन सा बेस्ट है, यूनिवर्सल बेस्ट अगर कोई हो, यूनिवर्सली बेस्ट हो, तो फिर बाकी होंगे ही नहीं वहां पर. अगर कैपिटलिज्म बेस्ट होता तो सोशलिज्म कोई कंट्री क्यों अडॉप्ट करता? आपने पूछा ना विच इज बेटर एज कम्पेयर टू कैपिटलिज्म सोशलिज्म, अगर कैपिटलिज्म ही बेस्ट होता तो बाकी देश सोशलिज्म क्यों अडॉप्ट करते, अगर वो जानते कि कैपिटलिज्म बेटर है? अगर सोशलिज्म बेटर होता तो बाकी कंट्री कैपिटलिज्म अडॉप्ट क्यों करता, बता दीजिए मुझे. अगर आप सर ये जानते हो ये बेटर है तो हम दूसरा अडॉप्ट क्यों करते? नंबर वन. नंबर टू, डिफरेंट सिस्टम्स आर नॉट एट ऑल कॉम्पेरेबल, not at all comparable, because every now very interesting sentence what I'm telling you, every system has its own good and as well as bad points, both the points. No system is free from any negative dimension. Each system has positive dimension also, each system negative dimension also. Number two. Number three, the countries which have adopted different system that is based on their social, political, economical ideologies. It is not only picking up any economic system, because economic system is a part of total socio-economic structure of that country, in which the political system plays profound role also. And historical backgrounds of the countries also, and the changes in the system with passage of time also, and most important thing is, theoretically there is socialism, theoretically there is capitalism on paper, but in actual practice, no country in the world is actually real capitalist, or no country in the world is actually real socialist, or I can say, all countries in the world are actually mixed economy with different ratios or mixture, with different degrees of mixture. Because when you say China by name is a communist country, but China is promoting the free market in the most challenging way, bigger way, and it initiated economic reforms some 20 years before India started initiating reforms. It has opened the market in a big way in spite of keeping communism in its name and its manifesto also. There are so many instances ki why USSR was disintegrated, why so many countries of socialist bloc actually deviated from the socialism, including Romania, Czechoslovakia. If you look at the history, so they were actually practicing the term socialism as ideology, but actually
in number of these countries, they were also moving towards the capitalist activities also. There is no pure socialist country, there is no pure capitalist country, and you cannot compare also. Therefore, we always say, any system, whether capitalism minus evils, is a big good system. Socialism minus evils is a good system. And the mixed economy is a structure which adopts good systems, good points of both capitalism and socialism, and tries to reform it in its own way. That is, you cannot compare. We ask the question, kaun sa better hai? To koi bhi better nahi hai, kyunki dono ke piche samajik, aarthik, rajnitik, aitihasik prishbhumi hoti hai. Agar koi ek pranali sarvashreshth hoti vishwa mein, to baki pranaliyon ko apne desh kyun chunte? Sabhi sarvashreshth chunte, kharab to koi chunta nahi. Isliye ye aap ki tulna hi nahi kar sakte ki kaun sa बेहतर है या कौन सा बदतर है. तो ये आंसर है आपका सर. यस हेलो सर. सोशलिज्म इज एचडीआई इज एक्सटेंडेड फॉर्म ऑफ पीक्यूएलआई. नो नो, पीक्यूएलआई टोटल डिफरेंट. पीक्यूएलआई टोटल डिफरेंट. पीक्यूएलआई इज ओल्ड. पीक्यूएलआई आप यहां पे कहां से आ गए? पीक्यूएलआई हम आगे पढ़ेंगे. पीक्यूएलआई इज नॉट एट ऑल एचडीआई. दैट वाज ओनली फिजिकल क्वालिटी ऑफ लाइफ इंडेक्स. It also contains three indicators that are like efficiency and modality. What is demodernization? Oh, bilkul alag hai bhai, not please don't discuss PQLI right now, just let us first discuss the SDI. PQLI is an old concept of Morris Demodernization, not very much in focus also. So there are so many measurements that contain three dimensions or four dimensions, but every dimension not equal to SDI. सर हाँ बताएं सर, व्हाट इज द प्रोसेस फ्रीडम? मैं सुन नहीं पाया क्या बोला आपने. व्हाट इज द प्रोसेस फ्रीडम? प्रोसेस फ्रीडम मैंने कल बताया, तो बड़ा आसानी से बताया था. हम सर आई हैव सेड डाउन. देखिए आपने लिखा था human choices and process freedom. Prakriya ki swatantra. Yani, jo process hai participation ki, hum kya usme bhagidari kar sakte hain ya nahi? Isko bahut simple example samajh sakte hain, process freedom. पॉलिटिकल डायमेंशन में, इकोनॉमिक डायमेंशन में, सोशल डायमेंशन में, क्या सबको समान अधिकार में समान रूप से भागीदारी कर सकने की स्वतंत्रता है? किसी भी देश में, या भारत में भी बात कर सकते हैं इसको. याद कीजिए, हमने जब लिखा था एक शब्द कर रहे थे, ग्रोथ की बात कर रहा था, मैंने कहा था वॉइसलेस ग्रोथ. इसका मीनिंग क्या था? जिन्होंने साहब बता दे रहा मुझे, तो इसका जवाब दे दूं आपको. व्हाट वाज वॉइसलेस ग्रोथ? मैंने आपको फाइव टाइप्स ऑफ ग्रोथ के बारे में बात की थी, यूनाइटेड नेशंस की बात की थी मैंने. सो वॉइसलेस ग्रोथ व्हिच अलाउ नो और वरी लेस पार्टिसिपेशन ऑफ डिप्राइव्ड सेक्शन इन डिसीजन मेकिंग. यस, बिकॉज़ अ साइजेबल पोर्शन ऑफ द कंट्री और पीपल आर नॉट अलाउड टू रेज देयर वॉइस. दे आर केप्ट साइलेंट. They are not allowed to participate in various dimensions of socio-economic life. That is known as process freedom. हमने बहुत सारे example दिए थे, including India की बात हम लोग कर रहे थे.
कि क्या हमें पार्टिसिपेट करने की, क्या हमें डिसीजन मेकिंग में भागीदारी करने की स्वतंत्रता है. द प्रोसेस ऑफ डेवलपमेंट विद इट इज सोशल डायमेंशन, इकोनॉमिक डायमेंशन, पॉलिटिकल डायमेंशन, आर वी फ्री एनफ टू पार्टिसिपेट इन दीज एरियाज. आप देखिए, आप देखिए बहुत रिसेंट एग्जाम्पल. रिसेंटली अंडर द डिसीजन ऑफ द सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया, द फीमेल्स हैव बीन अलाउड टू जॉइन डिफेंस फोर्सेस एज अ परमानेंट कमीशन. ये सबने पढ़ा है कि नहीं बताइए, भारत की बात में कर रहा हूं. सर तो क्या क्या अब तक फीमेल को ये फ्रीडम थी तो डिफेंस सेक्टर में फ्रीली ज्वाइन कर सकती हो, पार्टिसिपेट कर सकती हो आर्म फोर्सेस में? नो सर, नो नो सर, नो परमानेंट कमीशन नहीं थी. दैट इज द रीसेंट एग्जांपल, रीसेंट एग्जांपल हाउ देयर आर पार्टिसिपेटरी हिंडरेंसेस एंड रिमूवल ऑफ दोस हिंडरेंसेस मींस द फ्रीडम प्रोसेस, फ्रीडम. वेरी गुड एग्जांपल. हम लोग हमेशा कहते हैं, हम लोग कहते हैं इंडिया के लिए बात करते हैं कि इन इंडिया द फैमिली प्लानिंग डिसीजंस आर टेकन बाय द मेन नॉट बाय द वुमेन. द की डिसीजंस अफेक्टिंग वुमेन्स लाइव्स आर ऑल्सो टेकन बाय मेन, मीन्स फीमेल्स आर नॉट अलाउड टू पार्टिसिपेट in the decision making process. That is not freedom. In many countries across the world, you can see suppression of such freedoms for female and also for male. In many socio-economic dimensions, that is what they are emphasizing, participatory freedom. That's why I talked about what is human freedom. So maine sentence kaha tha, maine quote kiya tha Amar Sen ko, he says development requires removal of major source of unfreedom covering both opportunity and process, whether it is public facilities, whether it is social deprivation, whether it is poverty, whether it is intolerance. There are so many dimensions are there. That is, promotion of freedom is actually development, and that was the core idea of Amar Sen in late 1970s and early 80s also, whereas HDI was introduced in 1990. Is it okay now? Yes, sir. Okay. Yes, sir. Okay. Then I will leave right now. And tomorrow I will not be able to take class. We'll meet again day after tomorrow. Because tomorrow we have some puja, Ashtami puja, then I will from since morning I'll be involved in that. So we can meet day after tomorrow. Yes, sir. Today's okay, yes, sir. Today's Tuesday. Yes, sir. We can meet on Thursday. Thursday at 9 o'clock. Okay, sir. Thank you. And I will try to complete the SDI at least, and also answer. But I somebody raised a question yesterday, but did not raise today. Okay, next time we'll answer that question also, that you some asked about the origin of economics and cause of economics, and that we'll discuss on Thursday then. Okay. Thank you, sir. Okay, sir. Okay, thank you so much. Thank you, sir. After a gap of 1 day at 9 o'clock. Thank you so much. Thank you. Thank you. Thank you, sir.